नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में और एक वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये है स्विफ्ट डीजल गाड़ी 2007 का मॉडल है। इसमें एक प्रॉब्लम आया है। कस्टमर का कहना है कि गाड़ी सुबह सुबह जब स्टार्ट करते हैं तब लंबा सेल्फ लेके गाड़ी स्टार्ट होती है। गाड़ी स्टार्ट तो होती है लेकिन मिसफायर जैसा फीलिंग होता है और स्टार्ट होने के 1 मिनट के बाद गाड़ी एकदम हाई आरपीएम देती है, मतलब एकदम रेस करती है। गाड़ी 5.5 लाख के आसपास चल चुकी है। देखते हैं पहला स्कैन करके क्या डीटीसी स्टोर्ड है। गाड़ी स्कैन होने तक मैं आपको इंजन की तरफ आवाज़ दिखाता हूँ। इंजन के आइडल आरपीएम देखो, बहुत ही हाई है। आवाज़ से ही समझता है। अभी स्कैनर में चेक करते हैं कौन सा डीटीसी स्टोर्ड है। और यहाँ पे देखो 4 डीटीसी स्टोर्ड है। पहला ग्लो प्लग का है और दूसरा ईजीआर का है। इन दोनों का कोई संबंध नहीं है स्टार्टिंग में। तीसरा और चौथा ये दोनों डीटीसी बिल्कुल ही संबंध करते हैं लॉन्ग क्रैंकिंग के लिए। फ्यूल प्रेशर रेगुलेटर और दूसरा है इनटेक एयर टेम्परेचर। अभी थोड़ा लाइव डेटा चेक करते हैं। लाइव डेटा में इनकी कहानी क्या है देखते हैं। लाइव डेटा में हम ले लेंगे इंजन स्पीड, डिजायर्ड आइडल, फ्यूल टेम्परेचर, फ्यूल रेल प्रेशर और डिज़ायर्ड फ्यूल रेल प्रेशर, और इनके साथ साथ इनटेक एयर टेम्परेचर भी लेते हैं। यहाँ पे डिज़ायर्ड आइडल देखो 850 होना चाहिए और इंजन स्पीड देखो 950 के ऊपर है। कभी कभी ये इंजन स्पीड 1500-2000 तक चली जाती है। फ्यूल टेम्परेचर ठीक है। और यहाँ पे देखो फ्यूल रेल प्रेशर, आपको यहाँ देख के पता चला होगा कितना हाई है। डिज़ायर रेल प्रेशर हमको चाहिए 40,000 के आसपास और हमारा प्रेजेंट रेल प्रेशर है 82,000 के ऊपर। यही हमारा प्रॉब्लम है। इसके कारण गाड़ी के आरपीएम अपने आप बढ़ जाते हैं। इसको हम अभी डायग्नोस करेंगे किस कारण ये होता है। देखेंगे रेगुलेटर वाल्व बराबर काम नहीं कर रहा है या प्रेशर वाल्व गलत रिपोर्टिंग कर रहा है, ये अब हम चेक करेंगे। इस इंजन कवर को पहला हटा देते हैं। हाई प्रेशर पंप यहाँ पे है। ये रहा रेल प्रेशर सेंसर। इसके वोल्टेजेस हम चेक करेंगे। और ये दूसरे साइड में है डीआरवी और पीआरवी भी कहते हैं इसको, प्रेशर रेगुलेटर वाल्व। इसको भी हम चेक करेंगे। दोनों को चेक करते हैं। यहाँ पे प्रेशर सेंसर का कपलर मैंने निकाला है। इसमें अभी वोल्टेजेस चेक करेंगे बराबर आते हैं कि नहीं। इग्निशन चाबी ऑन करते हैं। पहला सेंसर का ग्राउंड चेक करेंगे। ग्राउंड चेक करने के लिए मीटर का रेड प्रोब बैटरी के पॉजिटिव में लगा देंगे। तो इसमें ग्राउंड बराबर आ रहा है। अब चेक करते हैं 5 वोल्ट। नेगेटिव प्रोब को नेगेटिव में लगाना होगा और पॉजिटिव को कपलर में लगा देते हैं। तो देखो 5 वोल्ट बराबर आ रही है और सिग्नल रेफरेंस 5 वोल्ट भी आ रही है। अब कपलर लगा के वोल्टेज चेक करेंगे। यहाँ साइड का जो पिन है 5 वोल्ट का है, तो 5 वोल्ट बराबर है। दूसरा जो है सिग्नल रेफरेंस वोल्टेज, तो सिग्नल रेफरेंस वोल्टेज 0.5 दिखा रहा है। अब गाड़ी को स्टार्ट करके वोल्टेज चेक करेंगे। तो यहाँ सिग्नल रेफरेंस अभी चालू करने के बाद 1.6 हुआ। आइडलिंग में सिग्नल रेफरेंस वोल्टेज होना चाहिए 1 वोल्ट के आसपास। इसमें 1.6 आ रहा है क्योंकि रेल प्रेशर हाई है। तो हमारा सेंसर बिल्कुल ही बराबर है। हमारा डीआरवी फॉल्टी है। डीआरवी को निकाल दिया
और DRV में देखो जंग पकड़ा है। गाड़ी को 16 साल हो चुके हैं और गाड़ी 5.5 लाख चल चुकी है। इस DRV ने लाइफ बहुत दिया, इसको क्लीन ब्लीन करके कुछ फ़ायदा नहीं, इसको हम रिप्लेस कर देंगे। तो यहाँ नया DRV रेल में लगा दिया, आप देख सकते हैं बिल्कुल ही नया है। ये पुराना है जो निकाला था। ये है DRV की पैकिंग। इसमें प्राइस देखो 7,617 रुपया, बहुत महंगा है। रेल का एयर ब्लीडिंग भी हो चुका है। अब मैं गाड़ी को स्टार्ट करके दिखाता हूँ। अब गाड़ी छोटे सेल्फ में ही स्टार्ट हो गई और गाड़ी का आइडलिंग देखो एकदम स्मूथ हो गया। अब हम स्कैनर में रेल प्रेशर चेक करेंगे। सभी फॉल्ट कोड हिस्ट्री बन चुके हैं, अब इनको डिलीट कर देते हैं। इसमें ग्लो प्लग का प्रॉब्लम है, एक ग्लो प्लग अंदर टूट चुका है और उसको ऐसा ही छोड़ दिया है कस्टमर ने। तो लाइव डेटा में अब हम रेल प्रेशर चेक करेंगे, प्रेशर क्विकली करेक्ट होता है कि नहीं देखेंगे। फ्यूल रेल प्रेशर और डिज़ायर्ड फ्यूल रेल प्रेशर। यहाँ पे देखो रेल प्रेशर 28,000 बराबर है और इंजन आइडल स्पीड भी देखो जितना चाहिए उतना ही है, 850 बराबर। अब हम एक्सेलरेट करके देखेंगे और यहाँ पे देखो रेल प्रेशर एकदम परफेक्टली करेक्ट कर रहा है, वो भी क्विकली। दोस्तों मैं अब आपको आइडलिंग वोल्टेजेस दिखाना चाहता हूँ प्रेशर वालों के, स्किप मत करो। सिग्नल वायर में लगा देते हैं मीटर। सिग्नल वायर में 1.1 वोल्ट दिखा रहा है, बिल्कुल ही बराबर है। जब आइडलिंग में प्रेशर नॉर्मल रहता है तो इतना दिखाना चाहिए। अब DRV का चेक करेंगे। एक साइड में 12 वोल्ट आना चाहिए और दूसरे वायर में PWM ग्राउंड। इस पिन में थोड़ी ज़्यादा वोल्टेज मिलेगी हमको, 14 वोल्ट बिल्कुल बराबर है। किसी भाई साहब को ये इन्फॉर्मेशन हेल्पफुल रहेगा इसलिए मैं ये दिखा रहा हूँ। वीडियो हेल्पफुल है तो लाइक दे दीजिए, शेयर कीजिए। मिलती है किसी अगले वीडियो में, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।